بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم عجل وليك الفرج واجعلنا من أنصاره وعوانه وأتباعه وشيعته والمستشهدين بين يديه हमारी गुफ्तगु आयत नंबर 29 में चल रही थी और सिर्फ एक नुक्ता आपकी खिदमत में अर्ज करना था कि जो यहाँ पर एक सवाल और जवाब के उन्वान से मुफस्सरीन ने बयान किया है कि अगर आप इस आयत को अगर आप देखें आयत नंबर 29 तो उसमें इस तरीके से बयान हुआ है, वो खुदा जिसने ज़मीन के तमाम ज़खीरों को तुम ही लोगों के लिए पैदा किया, उसके बाद उसने आसमान का रुख किया तो 7 मुस्तहकम आसमान बना दिए और वो हर शय का जानने वाला है। तो आप अगर इस आयत को आयत नंबर 29 को अगर मुलाहिज़ा फरमाएं तो ये आयत नंबर 29 में जो चीज़ ज़ाहिर हो रही है वो क्या ज़ाहिर हो रही है कि ज़मीन के ज़खीरों को खल्क किया और उसके बाद खुदावंद मुताल ने आसमान की तरफ रुख किया और 7 आसमान मुस्तहकम किए, मजबूत किए, मुसावी किए, जिसकी तफसीर हमने गुज़िश्ता उसमें बयान की। तो अब यहाँ पर एक सवाल ये पैदा होता है कि कुरान की एक और आयत है कि वल अर्ज बाद ज़ालिका दहाहा, ये आयत जो कुरान की आयत है, एक सेकंड, ये आयत है सूरह नाज़िआत आयत नंबर 30। सूरह नाज़िआत आयत नंबर 30, इसका अगर आप ऊपर से तर्जुमा देखें, आयत चूँकि 30वीं आयत है, मैं पूरे सूरह का तर्जुमा नहीं पढ़ता हूँ, यूँ है आयत कि क्या तुम्हारी खिलकत आसमान बनाने से ज़्यादा मुश्किल काम है कि इसने आसमान को बनाया है, इसकी छत को बुलंद किया और फिर बराबर कर दिया, उसकी रात को तारीख बनाया है और दिन की रोशनी निकाल दी है, उसके बाद ज़मीन का फर्श बिछाया। वल अर्ज़ा बाद ज़ालिका दहाहा, यानि इस काम को अंजाम देने के बाद खुदावंद मुताल ने ज़मीन का फर्श बिछाया। खूब तवज्जो करें, इस आयत में सूरह नाज़िआत की आयत नंबर 30 से ऐसा लगता है कि आसमान की खिलकत के बाद ज़मीन की तख्लीक खुदावंद मुताल ने की। खुदावंद मुताल ने ज़मीन की तख्लीक
اگرچہ لفظ تخلیق سورہ نازعات میں تخلیق کا لفظ نہیں آیا ہے بلکہ سورہ نازعات میں دہا کا لفظ آیا ہے. دہا کا مطلب ہوتا ہے دہو الارض, 25 ذی قعدہ جو دہو الارض یوم دہو الارض ہے, 25 ذی قعدہ جو یوم دہو الارض ہے. دہو الارض کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا بچھانا, تو زمین کی تخلیق کا لفظ نہیں آیا ہے بلکہ اس کے بعد زمین کا فرش بچھایا پھیلایا. تو اس آیت میں سورہ نازعات کی آیت سے کیا پتہ چلتا ہے کہ زمین کی تخلیق مثلا آسمان کی تخلیق کے بعد ہے, جبکہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 30 سورہ بقرہ کی آیت نمبر 30 جو 30th ہے اس میں کیا بیان ہوا, اس میں بیان ہوا کہ زمین کی تخلیق کے بعد آسمان کی تخلیق ہوئی. آسمان بنائے, آسمان کی طرف آسمانوں کی طرف متوجہ ہوئے اور ساتھ آسمان بنائے. خوب, تو یہاں پر مفسرین نے واضح ہوا اشکال. اشکال کیا ہوا, سورہ بقرہ کی آیت میں آسمان کی تخلیق زمین کی تخلیق کے بعد ہے, سورہ نازعات میں زمین کی تخلیق آسمان کی تخلیق کے بعد ہے. یہ ایک جو ہے وہ بظاہر ٹکراؤ نظر آ رہا ہے. تو اب یہاں پر مفسرین نے جواب دیا, علامہ طباطبائی نے بھی یہ جواب دیا, علامہ طبرسی نے بھی یہ جواب دیا. خوب, آپ ملاحظہ کریں کہ آیا یہ جواب درست جواب ہے یا درست جواب نہیں ہے. کیا جواب دیا انہوں نے, انہوں نے کہا کہ دو الگ الگ چیزیں ہیں, ایک زمین کی تخلیق, ایک زمین کا بچھونا بچھانا, ایک زمین کا زمین کی تخلیق کرنا, ایک زمین کا بچھانا. زمین کی تخلیق جو سورہ بقرہ میں ہے وہ آسمان کی تخلیق سے پہلے ہے, اور زمین کا بچھانا جو ہے وہ آسمان کی تخلیق کے بعد ہے جو سورہ نازعات میں بیان کیا. دو الگ الگ چیزیں ہیں, ایک بچھانا اور ایک تخلیق کرنا. تخلیق زمین کی آسمانوں سے پہلے ہے, لیکن بچھانا جو آسمانوں کے بعد ہے. بس کہتے کہ اس طرح جو کوئی اشکال, اس طرح یہ اشکال دور ہو جاتا ہے, اس طرح یہ اشکال دور ہو جاتا ہے. تو آیا یہ جواب درست ہے یا درست نہیں ہے؟ خب بظاہر درست نہیں لگتا ہے یہ. کیوں؟ اس لیے کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 29 کو دیکھیں تو اس میں یہ نہیں کہا کہ زمین کو خلق کیا ہے, بلکہ زمین میں جو کچھ ہے وہ تمہارے لیے خلق کیا ہے. جو کچھ زمین میں تمہارے لیے ہے وہ, جو کچھ زمین میں تمہارے لیے ہے وہ خلق کیا ہے. زمین کی تخلیق کی بات نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ یہ زمین کی تخلیق کے اوپر آیت دلالت کرتی ہے اور سورہ نازعات کی آیت بچھانے کے اوپر دلالت کرتی ہے. نہیں, یہ آیت بیان کر رہی ہے کہ زمین, یہ آیت بیان کر رہی ہے کہ زمین کے اوپر جو کچھ خلق کیا وہ تمہارے لیے خلق کیا, اس کے بعد خدا آسمان کی طرف متوجہ ہوا. تو خوب, زمین کے اوپر کب تخلیق ہوگی؟ جب زمین بچھا ہوا ہوگا, جب زمین بچھی ہوئی ہوگی. جب زمین بچھی ہوئی ہوگی تو زمین کے لیے, زمین میں جو کچھ خلق کیا وہ تمہارے لیے خلق کیا. لہذا یہ جواب درست جواب نظر نہیں آتا ہے, یہ جواب صحیح نظر نہیں آتا ہے. بلکہ صحیح جواب تو بہرحال خدا ہی بہتر جانتا ہے, اور مشکل ہے ان دونوں آیتوں کو جمع کرنا. یہاں پر آپ کی خدمت میں ایک بات عرض کروں کہ جو میں نے انما ولیکم والی آیت میں, یا علی بعدی خلیفہ, کہ علی میرے بعد خلیفہ ہے, وہاں پر ایک مرتبہ میں نے یہ بات بیان کی تھی کہ یہاں پر سما, اصل میں لفظ کیا آیا ہے, سما. سما سے سمجھ میں آتا ہے بعد کا لفظ, یعنی خداوند متعال نے تمہارے لیے جو کچھ زمین میں ہے اس کو خلق کیا, سما اس کے بعد آسمانوں کی طرف متوجہ ہوا اور آسمانوں کو خلق کیا, یا آسمانوں کو مستحکم کیے, مضبوط کیے. تو
यहाँ पर जो है वो देखिए, इन चीज़ों की हकीकत इंसाफ ये है कि नामुमकिन है। मुमकिन नहीं है कि हम ज़मीन की तख्लीक को, ज़मीन के बिछाने को, आसमानों की तख्लीक को समझ सकें। अगरचे मुफस्सिरीन ने जोर लगाया है और अपने हिसाब से बयान करने की कोशिश की है, लेकिन ये वो चीज़ें नहीं हैं कि जिसको हम दर कर सकें, समझ सकें। ये कोई आम दुनियावी घर और छत और उसकी ज़मीन की बात नहीं है, बल्कि ये दर हकीकत जो है वो आसमान और ज़मीन की खिलकत के, इंसान इसकी खिलकत से असलन बाल बराबर भी आशना नहीं है। तो सबसे पहला जवाब तो यही है कि भाई क्या मुराद है खुद इस आयत में, कि आयत नंबर 29 में, खुद आयत नंबर 29 में सूरह बकरा में कि खुदा सुम्मस्तवा इला समाए, खुदा आसमानों का रुख करता है, फसवाहुन सबा समावातिन, और फिर सात आसमानों को खल करता है। खूब आसमानों का रुख करता है, खूब सही है कि एक जाहिरी माना के हिसाब से समझ में आता है कि मिसाल के तौर पर तवज्जो करें, ये एक महावरती जबान में भी इस तरह इस्तेमाल होता है कि आपने मिसाल के तौर पर घर का एक काम कर लिया, फिर आप दूसरे काम की तरफ मुतवज्जे हुए। तो इस तरह उर्दू में भी और महावरती जबान में भी ये बात और इस तरह गुफ्तगू की जाती है कि आपने एक काम मुकम्मल किया, उसके बाद आप दूसरे काम की तरफ मुतवज्जे हुए और फिर उस काम को मुकम्मल किया। तो अब यहाँ पर हमें चूंकि हकीकत नहीं मालूम है कि ज़मीन की तख्लीक किस तरह है, आसमानों की तख्लीक किस तरह है, आया ये हमारे समझ में, फहम में आ सकती है, नहीं आ सकती है, खूब बग़ैर आयमा अथार अलीमुस्सलाम के, या वो जो इल्म गैब रखते हैं कुरान और अहले बैत अथार अलीमुस्सलाम की, उनकी उनकी तालीमात के बग़ैर इंसान नहीं समझ सकता है कि ये इनकी इसकी तख्लीक किस तरह है। लिहाजा ये जो जाहिर में दो आयतों के दरमियान टकराव हो रहा है कि सूरह नाज़िआत की आयत नंबर 30, सूरह बकरा की आयत नंबर 29 में जो बज़ाहिर एक टकराव नज़र आ रहा है, तो रुत इल्मु इला अहली, वो मुतकल्लिम ही ज़्यादा बेहतर जानता है, वो खुदा ही बेहतर जानता है कि इन दो आयतों को किस तरह जमा करें। और अगर हम इसका जवाब देना चाहें तो जो अल्लामा तबातबाई या अल्लामा तबरसी ने जो जवाब दिया, खूब वो मैंने आपकी खिदमत में बयान किया कि वो जवाब दुरुस्त नज़र नहीं आता है, क्योंकि वो जो उन्होंने जवाब दिया वो यहाँ पर नहीं बैठता है। तो फिर यहाँ पर जो वो क्या जवाब हो सकता है, शायद शायद ये जवाब हो सकता है कि तवज्जो करें कि बाज़ औक़ात बाद, अब नहीं मालूम कि सुम्मा के साथ आया ऐसा इस्तेमाल है या नहीं है, लेकिन खुद बाद, बाद यानि एक चीज के बाद दूसरा, तो बाद जो है वो बाज़ औक़ात बाद बाद ज़मानी के लिए होता है, ज़मान व मकान, ज़मान यानि मैंने ये काम किया उसके बाद वो काम किया, तो ये हो गया बाद बाद ज़मानी। एक दफ़ा बाद बाद रुतबी हुआ करता है, मिसाल के तौर पर आप जब ये कहते हैं कि मिसाल के तौर पर आप ये कहें कि मुझे पहले छोटा बेटा अजीज है फिर बड़ा बेटा अजीज है, तो यहाँ पर रुतबे के एतबार से है, रुतबे के एतबार से छोटा बेटा फिर बड़ा बेटा, ज़बैल्ला ज़माने के एतबार से तो पहले बड़ा बेटा है फिर छोटा बेटा है, सही ना। ये बहस हज़रत अली अलैहिस्सलाम की विलायत के बारे में भी है कि हज़रत अली की विलायत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद है, तो बाद से मुराद बाद ज़मानी नहीं है बल्कि बाद रुतबी है, यानी रुतबे में अमीर मोमिन सलाम अलैहि की विलायत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद है, वरना रसूल के ज़माने में भी रिवायतों से इस्तेफादा होता है कि अमीर मोमिन सलाम अलैहि साहिब विलायत थे। मुमकिन है यहाँ पर इस आयत की भी हम इसी तरह तौजीह करें, हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्ज़ जमीअन, कि खुदावंद मुताल ने तुम्हारे लिए जो है वो
زمین میں جو کچھ ہے وہ تمہارے لیے خلق کیا، ثم استوی الی السماء. اگرچہ ظاہر آیت سے بظاہر مشکل ہے یہ توجیہ جو ہم نے بیان کی، لیکن چونکہ بہرحال ظاہری ٹکراؤ ہے تو ہم خلاف ظاہر معنی کا احتمال دے سکتے ہیں کہ اس کے بعد خداوند متعال نے، یعنی اس کے بعد مراد رتبے کے اعتبار سے خداوند متعال نے، بعد رتبی ہے کہ زمین کے آسمانوں کی خلقت میں تمہارے لیے فائدہ بعد کا فائدہ ہے. جو تمہارے لیے زمین کا فائدہ ہے وہ پہلا فائدہ ہے، اولویت والا فائدہ ہے، اور آسمانوں کا فائدہ بعد والا فائدہ ہے. لعلہ یہ مراد ہو، شاید یہ مراد ہو. اور قانون ہے کہ جب آپ نے متکلم کے کلام میں شاید کے ساتھ اگر بیان کر دیا تو کانٹرڈکشن اور تضاد ختم ہو جائے گا، اور یہ ہماری جہالت کے اوپر ڈیپینڈ کے اوپر دلالت کرتا ہے کہ ہم انسان جاہل ہیں خداوند متعال کے کلام سے اور قرآن کے اس متکلم کے کلام سے ہم جاہل ہیں، اور ہماری جہالت کا ہم اعتراف کرتے ہیں. لہذا یہ ممکن ہے جو وہ اس آیت کا یہ معنی کیا جا سکے، کہ امید ہے کہ بات واضح ہو گئی ہوگی. اگرچہ یہ جو ہم نے توجیہ بیان کی ہے یہ توجیہ عیون اخبار رضا کے ساتھ جو سازگار نہیں ہے، یہ توجیہ عیون اخبار رضا کے ساتھ سازگار نہیں ہے کہ آٹھویں امام امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام اپنے آبا و اجداد سے روایت نقل کرتے ہوئے امیر المومنین سلام اللہ علیہ سے روایت کو نقل کرتے ہیں اسی آیت کی تشریح میں کہ خداوند متعال نے زمین کو خلق کیا، لتعتبروا به وَلِتَتَوَصَّلُوا بِهِ إِلَى رِضْوَانِهِ وَلِتَتَوَقَّعُوا بِهِ مِنْ عَذَابِ نِيرَانِهِ، کہ خداوند متعال نے تمہارے لیے زمین کو خلق کیا تاکہ تم اس سے عبرت لو اور اس کے ذریعے سے خدا کے رضوان تک پہنچو اور عذاب خدا سے بچو. خب اب یہ زمین کی خلقت، توجہ کریں، اب اس امام کے فرمان اور اس آیت کے درمیان کیا کنیکشن رہے گا، کیا کنیکشن ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خداوند متعال نے زمین کو خلق کیا تاکہ تم عبرتیں لو، تاکہ تم اللہ کے رضوان اور اللہ کی خوشی کو حاصل کرو، تاکہ تم خدا کے عذاب سے بچو، اپنے آپ کو بچاؤ. تو اس آیت کا ان تین باتوں کے ساتھ کیا ربط ہو سکتا ہے؟ خب یہ خود ایک مشکل مطلب ہے کہ لعلہ یہ مطلب ہو سکتا ہے کہ خداوند متعال نے تمہارے لیے، توجہ کریں، کہ تمہارے لیے خلق کیا ہے. تو خدا کون ہو گیا؟ خدا ہو گیا منعم، نعمت دینے والا. اور عقل انسانی یہ کہتی ہے کہ نعمت کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، منعم کا احسان ہوتا ہے، منعم کی اطاعت ہونی چاہیے، منعم کی نافرمانی نہیں ہونی چاہیے. لہذا یہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام بحسب ظاہر ارشاد فرماتے ہیں کہ خداوند متعال نے جب تمہارے لیے زمین کی ہر چیز کو خلق کیا تو تعتبرو بھی، کہ اس میں عبرت لو. عبرت لو، خب عبرت لو، شاید یہ مراد ہو سکتی ہے کہ چونکہ عبرت ہر چیز میں عبرت ہے، خود ہے یہ خود ایک عبرت ہے. عبرت کا مطلب انسان کسی چیز کو سمجھے. عبرت کا مطلب ہے تو کسی چیز کو سمجھے کہ وہ منعم، وہ خدا جو اپنے بندے پر اس طریقے سے لطف اور کرم کرتا ہے، محبت کرتا ہے، اپنی نعمتوں کو نازل کرتا ہے. اب حق کے عبودیت کیا ہے، بندگی کا حق کیا ہے؟ بندگی کا حق یہ ہے کہ اس کی عبادت کی جائے، اس کی رضوان، اس کی رضایت کی، اس کی رضایت کو حاصل کیا جائے، اس کے عذاب اور اس کی نافرمانی سے انسان بچے، یہ عبرت ہو جائے گی. توجہ فرمائے آپ نے. خوب بس امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ زمین کو خلق کیا تاکہ یہ انسان یہ کام کریں. ثم استوی الی السماء، اس کے بعد امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں ثم استوی الی السماء واخذ فی خلقها واسقانها. خب ہم نے جو تفسیر کی وہ تفسیر امیر المومنین سلام اللہ علیہ کے اس فرمان کے مطابق نہیں ہے، لہذا وہ تفسیر، اگر یہ روایت اگر امیر المومنین سلام اللہ علیہ سے صادر ہے تو ہماری تفسیر دیوار میں دے ماری جائے. جو ہم نے تفسیر کی تھی کہ ثم جو وہ بعد رتبی کے لیے آیا ہو، یہاں پر یہ تفسیر بیان کرے کہ اخذ فی خلقها واسقانها، کہ اس کے بعد خداوند متعال نے آسمانوں کو خلق کیا اور آسمانوں کو محکم کیا.
बस वहाँ पर यहाँ पर बयान कर रहा है कि रुतबे के लिहाज से अमीर उम्मीन ऐसा फरमाते कि रुतबे के लिहाज से ये बात नहीं है, बल्कि ये बात जमान के एतबार से कि उसके बाद खुदावंद मुताल ने आसमानों को खल किया और उसके बाद आसमानों को मोहकम किया। अब आप कहें कि सूरह नाज़िआत के साथ इसका किस तरीके से इस कॉन्ट्रडिक्शन को जो वो हल करेंगे, तो रुद्द इल्मुहु इला आलिही, इसका इल्म जो वो खुदावंद मुताल की तरफ ही पलटा देंगे और कयामत में कब्र में हमसे ये नहीं सवाल किया जाएगा कि इस आयत की तफसीर क्या है कि खुदावंद मुताल ने पहले जमीन को खल किया कि जैसा कि सूरह नाज़िआत में कहा, या पहले जमीन को खल किया कि सूरह बकरा में कहा, या आसमानों को खल किया कि जो सूरह नाज़िआत में कहा, ये कब्र में हमसे सवाल नहीं किया जाएगा कि इन दो आयतों की तफसीर बयान करो। खूब खुदावंद मुताल ये जो वो दो आयतों के दरमियान खूब फिर भी तामुल कीजिएगा, गौर कीजिएगा इन दो आयतों को, एक दफा सामने दोनों आयतों को सामने रख के इसके तर्जुमे को सामने रखिएगा और देखिएगा कि आया किसी तरीके से तारुज और टकराव और कॉन्ट्रडिक्शन जो कि वो हल होता है या नहीं होता है, वरना यह है कि फिर इसका इल्म जो कि वो हम इनके अहल को और अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम और खुदा की तरफ ही पलटा देंगे। उसके बाद अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम इसी आयत के ज़ेल में, चूंकि उसके बाद क्या है, वहुवा बिकुल शयइन अलीम, यहाँ पर अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वले इल्म ही बिकुल शयइन, कि खुदा जो को हर शय को जानने वाला है, इल्म अल मसालिह मसलहतों को जानने वाला है, और खुदावंद मुताल ने तुम्हारे लिए सब कुछ जो जमीन में है वो खल किया तुम्हारी मसलहत की खातिर, तुम्हारी मसलहत की खातिर खुदावंद मुताल ने खल्क किया। खूब, ये आयत नंबर 29 मुकम्मल हुई। उसके बाद की जो आयत है वो बड़ी अहम आयत है, बहुत अहम आयत है। अहम आयत से मुराद ये है कि वो एक आयत है कि जो अक्सर चूंकि हमारे मिंबरों से बयान होती है, लिहाजा इस आयत को थोड़ा समझना और हमारे लिए एक चूंकि एक जहन बना हुआ है इस आयत से, इस आयत से हम थोड़ा सा जो कि वो आशना है, तो इस वजह से शायद हमारे लिए ये आयत को समझना मजीद आसान रहे। खूब, ये आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 30, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व इज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइका इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा क़ालू अतजअलु फीहा मन युफ़सिदु फीहा व यस्फिकु दिमा व नहनु नुसब्बिहु बिहमदिक व नुक़द्दिसु लक क़ाला इन्नी अअलमु मा ला तअलमून सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। पहले हम जो इन अल्फाज के एक एक लफ्ज को देखते हैं, व इज काला, इज आता है जमान के लिए, जब के लिए। खूब, आप अपना व्हाट्सएप अगर खोल लें तो व्हाट्सएप में जो मैंने आयत भेजी थी वो आखिरी आयत यही है। खूब तवज्जो करें कि व इज यानी जब, इज जमान के लिए आता है यानी जब, काला खुदा रब्बो का तुम्हारे रब ने कहा, किसको कहा, लिल मलाइका फरिश्तों से, क्या कहा, इन्नी इन्नी, देखें इन्नी में दो वर्ड हैं, अक्सर कुरान में आप देखेंगे कि इन्ना आता है, इन्ना इन्ना खाली बतहकीक के लिए आता है, इन्ना खाली बतहकीक के लिए आता है, लेकिन जब इन्ना के साथ या को मिलाया जाए तो बन जाता है इन्नी यानी बतहकीक मैं, खुदा अपने तुम्हारे रब ने कहा, व इस काला रब्बो का। तवज्जो करें, इस आयत से एक और नुक्ता समझ में आता है, और वो कहां से समझ में आता है वो भी आपकी खिदमत में अर्ज करता हूं कि ये आयत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम से खुदा मुखातब है, यानी डायरेक्ट मुखातब है, जिस तरीके से कुल कुल हुवल्लाहु अहद कह दो, कुल या अय्युहल काफिरून, अगरचे हर आयत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम पर नाजिल हुई है, लेकिन बाज आयतें डायरेक्ट पता चलती है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम से मुखातब है। ये आयत भी रसूल खुदा बेहसब जाहिर कि जो हुज्जत है हमारे लिए
बेहसब जाहिर ये आयत मुखातब है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। कहां से ये लफ्ज समझ में आता है कि ये आयत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातब है? रब्बुका, ये रब्बुका से, कि जब तुम्हारे रब ने कहा, इसका मतलब ये खुदा किसे मुखातब है? खुदा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातब है कि जब तुम्हारे रब ने कहा, सही, वह इज़ काला रब्बो का, ये रब्बो का भी दो हर्फ है, एक रब एक का यानी तुम, रब यानी तुम्हारा रब। जब तुम्हारे रब ने कहा, किसको कहा? लिल मलाइका, मलाइका को कहा। क्या कहा? इन्नी, बतहकीक मैं, जाइलुन, जाइल का माना बयान करूंगा आगे जाके, फिलहाल यहां पर बयान कर तर्जुमा कर देता हूं मैं, जाइल यानि करार देता हूं, इन्नी जाइलुन, मैं करार देता हूं, फिल अर्ज़े, जमीन में खलीफा। खुदावंद मुताल ने, तुम्हारे रब ने मलाइका से कहा कि मैं करार देता हूं जमीन में खलीफा करार देता हूं। तो कालू, तो मलाइका ने क्या कहा? अतजअलु फीहा मन युफ्सिदु फीहा व यस्फिकुद्दिमा। खुदाया, तू जमीन में, कालू, कालू यानी उन मलाइका ने कहा, अतजअलु, खुदाया तू क्या, अलिफ लाम, देखें ये अतजअलु, अ को अलग करें, तजअलु को अलग करें, अ क्वेश्चन है, सवाल है, अ क्या, तजअलु क्या तू करार दे रहा है, फीहा, फीहा हा की जमीर कहां जा रही है? हा का इशारा अर्ज, जमीन की तरफ। क्या तू जमीन में करार दे रहा है? मन, उसको के जो युफ से दो फीहा, जो इस जमीन में फसाद करेगा, युफ से दो फसाद करेगा, फीहा उस जमीन में, वयस से कुछ दिमा, और जो इंसान या जो खलीफा, यस्फ को कहते हैं बहाना, किसी चीज को बहाने को यस्फ को कहते हैं, यस्फ कुद्दिमा, जो जमीन पर खून बहाएंगे। खुदाया, आया तू, अब यहां पर लफ्ज इंसान नहीं आया है, तवज्जो करें, यहां पर इस पूरी आयत में इंसान नहीं आया है, लेकिन यहां पर ये बात अंडरस्टूड है कि खुदावंद मुताल ने जो कि वो यहां पर खलीफा जो बनाया है, वो इंसान को खलीफा बनाया है, और फरिश्तों ने भी बेहसब जाहिर इन्हीं इंसानों के ऊपर ही एतराज किया है, इन्हीं इंसानों के ऊपर एतराज किया है। एक लफ्ज हमने कहा है, यहां पर तवज्जो करें कि इस लफ्ज को मुफस्सरीन अदा नहीं करते हैं, लेकिन हमने यहां पर ये लफ्ज इस्तेमाल किया है, और रिवायतों के पेश नजर हमने इस लफ्ज को इस्तेमाल किया। वो लफ्ज क्या है? वो ये कि मलाइका और फरिश्तों का एतराज खुदा के ऊपर। अब ये वाकान लर्जा देने वाला जुमला है कि फरिश्ते और एतराज कैसे मुमकिन है कि फरिश्ते खुदावंद मुताल की जात पर एतराज करें। तो इंशाल्लाह इसके ऊपर, क्योंकि ये एक बहुत ही, मैंने आपकी खदर में अर्ज किया, बड़ी अहम आयत है ये, और इसमें बहुत सारे नुकात है समझने के लिए कि इस आयत में किस तरीके से हम इस आयत को समझें। अलाइए हाल, तो कालू, उन फरिश्तों ने क्या कहा? अतजअलु फीहा, खुदाया क्या तू करार दे रहा है इस जमीन में? किसको करार दे रहा है? मन, उन इंसानों को, ये मन से मुराद इंसान मुराद है, उन इंसानों को जो युफ्सिदु फीहा, जो इस जमीन में फसाद करेंगे, वयस्फिकु दिमा, और इस जमीन में खून बहाएंगे, वाव वनहनो, ये वनहनो, ये जुमला हालिया है। जुमला हालिया किसको कहते हैं? जुमला हालिया यानी हालत बयान होती है,
जुमले हालिया यानी एक हालत बयान हो रही है। जैसे मिसाल के तौर पर जैद आया इस हालत में कि मसलन उसके कंधे पर सामान था, तो ये हालत बयान हो रही है। तो यहां पर भी वाव जुमला हालिया है कि खुदाया तू उन लोगों को जमीन में खलीफा करार दे रहा है जो जमीन में फसाद करेंगे और खून बहाएंगे, वहाल इनके जबकि नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिक हम तेरी हम्द की तस्बीह करने वाले हैं, वो नुकद्दिसु लक और हम तेरी तकदीस करने वाले हैं, जिसकी तशरीह आगे जाके हम बयान करेंगे। नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिक हम तेरी तस्बीह पढ़ने तेरे हम की तस्बीह करने वाले हैं और हम तेरी तकदीस करने वाले हैं। काला काला कौन? काला अल्लाह सुबहानहु व तआला, खुदावंद मुताल ने फरिश्तों से मुखातब होकर कहा, क्या कहा? इन्नी आलमु माला तालमून, कि मैं वो जानता हूं जो तुम लोग नहीं जानते। इन्नी बतहकीक मैं, आलमु मैं जानता हूं, मा उस चीज को कि तालमूनहु जिस चीज को तुम लोग नहीं जानते हो। तो यहां पर तालमूनहु था जो हु गिर गया, कि अक्सर ये गिर जाता है, तो ये हो गया तालमूना, मा तालमूना यानी इन्नी आलमो मैं जानता हूं, मा उस मसलहत को, उस राज को, उस हिकमत को कि ला तालमूनहु जिसको तुम लोग नहीं जानते हो। खूब ये आयत आप लोगों ने मुलाहिजा फरमाई। अब यहां पर हम पहले इस आयत के कुछ मुफरदात को देखते हैं, फिर इस आयत की जो जाहिरी माना और इस जेल में जो रिवायात हैं, क्योंकि इस आयत की जेल में बेशुमार रिवायात हैं, बहुत सारी रिवायात आई हैं, हम उन रिवायतों में से मुंतखब रिवायतों को जरूर पढ़ेंगे ताकि इस आयत का सही तरीके से हम माना समझ सकें, सही है ना? खूब, अब यहां पर जो है वो, और एक एक मुश्किल की तरफ भी इशारा किया मैंने आपकी खिदमत में कि मुश्किल क्या है। मुश्किल ये है इस आयत में, एक सबसे बड़ी मुश्किल क्या है? सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि फरिश्तों ने, वो मासूम फरिश्तों ने किस तरह ذات باری تعالی اور خداوند متعال کے اوپر اعتراض کیا۔ یہ ایک سب سے بڑا جو ظاہر آیت سے استفادہ ہوتا ہے، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ انشاءاللہ اس کو آنے والی گفتگو میں ہم اس کی وضاحت کریں گے۔ خوب توجہ کریں، یہاں پہ خداوند متعال نے کیا کہا؟ انی جاعل فی الارض، صحیح۔ یہاں پر علامہ طبرسی خلق اور جعل کا ایک فرق بیان کرتے ہیں۔ خلقہ کسی چیز کو خلق کرنا یا کسی چیز کو قرار دینا، کسی چیز کو خلق کرنا، کسی چیز کو قرار دینا، ان دونوں کے درمیان کیا ڈیفرنس ہے؟ خلق اور احداث، الف ح دال الف سے، سے سے ثواب، احداث، خلق اور احداث کیا فرق ہے؟ جال اور خلق میں، جال کیا ہے؟ جال ایک موجود چیز کو ایک حالت سے دوسری حالت میں تبدیل کرنا، یہ کہلاتا ہے عربی میں جال۔ انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین میں ایک شخص کو، ایک شخص جو مخلوق خلق شدہ ہے، اس کی حالت تبدیل کر کے اس کو خلیفہ بنا رہا ہوں، تو اس کے لیے لفظ جعل آتا ہے۔ جبکہ خلق اور احداث کہاں استعمال ہوتا ہے؟ خلق اور احداث وہاں پر استعمال ہوتا ہے جہاں پر کسی چیز کو عدم سے وجود میں لے کر آنا۔ خوب، عدم سے وجود میں لے کر آنا اس کو خلق کہتے ہیں، توجہ کیا آپ نے؟ خوب، اچھا، پس خوب، پس توجہ کیا آپ نے کہ
जाहिल का मतलब जाल का क्या होता है? मिसाल के तौर पर आप ये कहें, आप देखें जाल और एहदास क्या होता है। मिसाल के तौर पर आपने टेबल बनाई, तो मजाजन ये कहा जाएगा कि आपने टेबल को खल्क किया, ईजाद किया। लेकिन आपने अपने बेटे को अपना जानशीन बनाया, तो आपने अपने बेटे को बनाया नहीं है, खल्क नहीं किया है, बल्कि एक हालत से दूसरी हाल में तब्दील करने को कहते हैं जाल। एक हालत का क्या थी कि वो आपका नुमाइंदा नहीं था, आपने उसको अपना नुमाइंदा बनाया, सही। तो उसके लिए लफ्ज अरबी में इस्तेमाल होता है जाल। तो जाल जो है वो किसी एक हालत से दूसरी हालत में तब्दील करने को जाल कहते हैं, खल्क ईजाद करने को कहते हैं। खूब ये पति, क्योंकि यहां पर इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, कि मैं जमीन में एक इंसान को खलीफा करार दे रहा हूं। किसी चीज को करार देना या बनाना, अगरचे लफ्ज तकरीबन उर्दू में दोनों बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन बहरहाल जाल और खल्क में फर्क है कि खल्क भी बनाना है, जाल भी बनाना है। लेकिन जाल जो वो एक हालत से दूसरी हालत को तब्दील करने में करने को जाल कहते हैं, जबकि खल्क जो कि वो अदम से वजूद देना जो कि वो खल्क कहलाता है या ईजाद कहलाता है। उसके बाद है खलीफा। खलीफा किसको कहते हैं? खूब तवज्जो करें कि अगरचे इस्तेमाल में खलीफा और इमाम एक ही हुआ करता है, खलीफा और इमाम दोनों एक ही इस्तेमाल के एतबार से एक ही इस्तेमाल है। मिसाल के तौर पर आप कहते हैं अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह खलीफा रसूल है बिला फज़्ल, सही, और इमाम है तमाम लोगों के, इमामुल मोमिनीन, इमामुल मुत्तकीन, सही है ना। तो इमाम है, तो अमीरुल मोमिनीन खलीफा भी है, इमाम भी है, लेकिन इन दोनों के दरमियान एक फर्क है। फर्क क्या है? इमाम किसको कहते हैं? इमाम कहते हैं किसी आगे की चीज को कहते हैं। यहाँ पर राउंड अबाउट के आगे, यहाँ पर राउंड अबाउट में जब राउंड अबाउट आने वाला होता है तो क्या लिखा होता है राउंड अबाउट से पहले? अमामक दवार, कि आपके तकद्दम, आपके आगे राउंड अबाउट आ रहा है या आपके आगे स्पीड ब्रेकर आ रहा है, तो आता है अमामक। ये इमाम से ही लिखा होता है अमामक। देखिएगा कि ये साइन बोर्ड्स में जो को इस तरीके से लिखा होता है, साइन बोर्ड्स में लिखा होता है कि अमामक दवार, के आपके आगे जो वो राउंड अबाउट है, तो अमाम या इमाम आगे के लिए इस्तेमाल होता है, जो मुकद्दम होता है रुतबे में। इसीलिए इमाम जमात को इमाम कहते हैं, क्योंकि वो सबसे आगे खड़ा होता है, सबसे आगे खड़ा होता है, इसलिए वो उसको इमाम जमात कहते हैं। पर इमाम का मतलब होता है तकद्दम, आगे, सही ना, आगे जिसकी इताअत जरूरी है, सही। इमाम यानी जिसकी इताअत जरूरी है, अब चाहे पेश इमाम हो उसकी भी इताअत जरूरी है, इसीलिए उसके आगे नहीं बढ़ सकते हैं, उसकी पैरवी करनी होगी। जब वो रुकू में जाए तो हम रुकू में जाएं, जब वो सजदे में जाए तो हम सजदे में जाएं, सही। और या इमाम मासूम के जिनकी हम इख्तदा करते हैं। बस ये हो गया इमाम का माना। जबकि खलीफा का माना क्या है? देखिए इस्तेमाल के एतबार से हजरत अली अलैहिस्सलाम या जो भी खुदा का नुमाइंदा है, चाहे वो नबी हो चाहे वो इमाम हो, जिसकी भी पैरवी हो उसको खलीफा भी कह सकते हैं और खलीफा भी कह सकते हैं और इमाम भी कह सकते हैं। खलीफा, क्योंकि अभी तक हमने खलीफा का माना नहीं बयान किया, खलीफा का माना हम बयान करते हैं कि खलीफा का मतलब क्या है, खलीफा का मतलब क्या है। खूब इमाम का मतलब वाजे हो गया। इमाम का वैसे माना है तकद्दम यानी आगे, और शरीयत में या ओहदे के एतबार से इमाम यानी जिसकी पैरवी की जाए, जिसकी फॉलोइंग की जाए, जिसकी इताअत की जाए। अब चाहे वो इमाम जमात हो, चाहे वो इमाम मासूम हो, चाहे नबी हो, नबी भी एक उनवान से इमाम है क्योंकि उसकी पैरवी की जाती है। अम्मा खलीफा, खलीफा का मतलब क्या होता है?
खल्फ का वैसे माना क्या होता है, खल्फ पीछे, जिस तरह इमाम आगे के मानों में होता है, खल्फ पीछे के मानों में होता है। हो यहां पर खल्फ फिर किस मानों में है, किस तरह खल्फ का माना जो कि यहां पर दुरुस्त होगा। तो खलीफा का लफ्जी माना क्या है, तवज्जो करें, खलीफा का लफ्जी माना है कि किसी काम में, तवज्जो करें, किसी काम में किसी जगह पर किसी शख्स को किसी शख्स की जगह पर मुकर्रर करना, किसी काम में किसी शख्स की जगह पर किसी और को मुकर्रर करना, उसके पीछे मुकर्रर करना, इसको कहते हैं खलीफा बनाना, इसको कहते हैं खलीफा बनाना। तवज्जो किया आपने, यानी हम अमीरुल मोमिन सलामुल्लाह अलैह को जब हम कलमा पढ़ते हैं तो क्या पढ़ते हैं, कलमा अलीउन वलीउल्लाह वसीउ रसूलुल्लाह व खलीफतुहू, रसूल के खलीफा, यानी रसूल ने अपनी जगह पर किसको मुकर्रर किया, हजरत अली अलैहिस्सलाम को मुकर्रर किया। तो हजरत अली को हम खलीफा क्यों कहते हैं, क्योंकि वो रसूल की जगह पर है, रसूल के खलफ में है, रसूल के बाद है। बस जाहिरी तौर पर इमाम और खलीफा का बिल्कुल ऑपोजिट माना हो गया, इमाम का माना आगे होता है, खलीफा का मतलब बाद होता है, लेकिन इस्तेमाल के अतबार से हजरत अली अलैहिस्सलाम खलीफा भी है और इमाम भी है। खलीफा है कंपेरेटिवली टू रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखेंगे तो खलीफा है, और हम इंसानों की निस्बत देखेंगे तो इमाम बनेंगे, सही हो। अब यहां पर एक सबसे बड़ा क्वेश्चन पैदा होता है, सबसे बड़ा सवाल पैदा होता है, वो क्या है सवाल, वो ये है कि हजरत आदम, अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह का खलीफा तो समझ में आता है, हजरत आदम का खलीफा होना किस तरीके से हम इसको सपोज करेंगे, हजरत आदम किसकी जगह पर आए हैं, तो जो कि आपने हजरत आदम किसकी जगह पर आए हैं, क्योंकि खलीफा का मतलब क्या होता है कि किसी भी ओहदे में, यानी फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर एक किसी भी ऑफिस का जो हेड है, अगर ये कहीं ट्रैवलिंग पे जा रहा हो तो अपनी जगह जब किसी को मुकर्रर करके जाए तो वो कौन कहलाएगा, वो उसका खलीफा कहलाएगा, उसका जानशीन कहलाएगा। देखिए फारसी में इसका या उर्दू में इसका तर्जुमा क्या करते हैं, जानशीन, यानी उसकी जगह पर बैठने वाला, नशीन बैठना, जानशीन यानी उसकी जगह पर बैठने वाला। तो अब यहां पर सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि कुरान ने, अब ये कोई खिताबत तो नहीं है, कि खिताबत में तो सब कुछ चल जाता है, खिताबत में सब चल जाता है, लेकिन अब ये कुरान ने लफ्ज खलीफा का लफ्ज को इस्तेमाल किया, तो अब सवाल यहां पर ये पैदा होता है, सवाल यहां पर ये पैदा होता है कि हजरत आदम किसके खलीफा हैं, हजरत आदम किसके बजाय हैं, अगरचे मुकर्रर खुदा ने किया है लेकिन किसकी जगह पर आए हैं। अब ये एक सवाल है कि इंशाल्लाह ये आने वाली तफसील में हम इसकी वजाहत करेंगे कि हजरत आदम किसके जो वो खलीफा बनते हैं। उसके बाद लफ्ज आया है सफक, यस्फिकु दिमा, सफक का मतलब होता है सब, सबु दम, दम यानी खून बहाना, खून बहाना। अब मैं सिर्फ आज के ये मुफरदात को बयान कर देता हूँ, कल आने वाले दिनों में इंशाल्लाह इसको, इसकी जो तशरीह या रिवायात वगैरह जो होंगी, इसको हम जो सवालात आपकी खिदमत में पेश किए कि मलाइका का ये एतराज करना किस तरह तसव्वुर किया जा सकता है, और जो है वो यहाँ पर खलीफा का माना किस तरह दुरुस्त किया जा सकता है, ये इंशाल्लाह आने वाली गुफ्तगू में हम इसको बहस करेंगे। अभी सिवा मुफरदात को पढ़ लेते हैं, उसके बाद लफ्ज क्या आया है, नहनु नुसब्बिहु, नुसब्बिह यानी तस्बीह, नुसब्बिह यानी हम तस्बीह करते हैं, तस्बीह का मतलब क्या होता है, तस्बीह का मतलब होता है तंजीह लिल्लाह अनिसु, तंजीह यानी खुदावंद मुताल को तमाम ऐब से पाक करना, ये सुभान अल्लाह का मतलब है, ये तस्बीह का मतलब है। यानी अगर कोई कहे कि सुभान अल्लाह का मतलब क्या है, तो खुदा को तमाम उयूब से पाक करना, जिसको हम जब हम सिफात में पढ़ते हैं तो कौन सी सिफात बनेंगी, सिफात सलबिया, सिफात सलबिया का दूसरा नाम सुभान अल्लाह है, तो जो क्या आपने सिफात सलबिया का दूसरा नाम सुभान अल्लाह है।
यानी वो लामकान है, वो लाजमान है, वो मुरक्कब नहीं है, वो जिस्म नहीं रखता है, वो मर ही नहीं है, वगैरह वगैरह वगैरह, ये सारे जो वो जो सिफात सलबिया है, ये दरहकीकत ये सिफात तंजीही है। तंजीही यानी किसी चीज को पाक करना, किसी चीज को पाक करना, यानी अल्लाह सुबहानहू व तआला को तमाम ऐब से, तमाम बुराइयों से, तमाम सू से, तमाम बुराइयों से जो कि वो पाक करना, इसको जो वो तस्बीह कहते हैं। सही ना, यानी हर वो चीज आसान अल्फाज में, या आसान अल्फाज के बजाय एक जामे, एक कंप्लीट जो जुमला हो सकता है, हर वो चीज जो खुदा की शान के मुताबिक नहीं है, खुदा को उन चीज से बरी करार देना, पाक करार देना, इसको तस्बीह कहते हैं, इसको तस्बीह कहते हैं। सही, खूब नुसब्बिह, ये नुसब्बिह तस्बीह करते हैं, बेहमदिक, सही, हम तेरी हमद की तस्बीह करते हैं। खूब, ये मुझे याद है कि मैंने सूरह अलहम्द में ये एक गुफ्तगू की थी। अब मुझे अगर याद रहा तो बाद में इंशाल्लाह, आज तो टाइम नहीं है, लेकिन अगर मुझे टाइम रहा तो मैं इस बात के ऊपर कोशिश करूंगा कि गुफ्तगू करूं कि ये नुसब्बिहु बिहम्दिक, यानी खुदा की हम्द के जरिए से तस्बीह करना, इसको किस तरीके से माना करेंगे, क्योंकि हम्द पॉजिटिव चीज है, तस्बीह नेगेटिव चीज है। सही ना, इसको हम बाद में इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि इसको हम बाद में बयान करेंगे। वह नुकद्दिस, और हम तेरी तकदीस करते हैं। तकदीस तंजीज का ऑपोजिट है, तंजीज यानी किसी चीज को नजिस करना, तकदीस यानी किसी चीज को पाक करना। जब हम तस्बीह करते हैं तो अल्लाह की तकदीस करते हैं। तवज्जो की आपने, यानी अगर मिसाल के तौर पर किसी मस्जिद में कोई नजासत लग जाए तो नजासत को उस मस्जिद से दूर किया, तो ये आपने तंजीह किया, उसको पाक किया। जब तंजीह का मतलब होता है ऐब से पाक करना, जब ऐब से पाक किया जाएगा तो एट द रिजल्ट क्या बनेगा, एट द एंड रिजल्ट क्या बनेगा, तथहीर, वो चीज पाक हो जाएगी। तो तकदीर दर हकीकत उस तस्बीह का नतीजा है कि नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिक व नुकद्दिसु लक, यानी नतीजा क्या बनेगा जब खुदावंद मुताल की तस्बीह की, तो बस हमने तेरी तकदीर की, तुझे तथहीर किया, तुझे तमाम उयूब से पाक किया। खूब, ये हो गया फरिश्तों का एतराज, ये फरिश्तों का एतराज हो गया। खुदावंद मुताल यहां पर जो वो एक जुमले में जवाब देता है, खुदावंद मुताल यहां पर, इसके बाद वाली आयत भी चूंकि इसी से रिलेटेड है, खैर अभी तो हम इसी आयत में ही थोड़ा टाइम लगाएंगे, लेकिन इसके बाद वाली आयत भी इसी से रिलेटेड है कि खुदा फिलहाल एक जुमले में जवाब देता है कि इन्नी आलमु मा ला तअलमून। खुदा ने ज्यादा बहस नहीं की, खुदा ने ज्यादा जो को वो इस्तेदलाल पेश नहीं किया, और सिर्फ एक जुमला कहा कि जो मैं जानता हूं वो तुम लोग नहीं जानते हो। अब ये एक कमाल अदब है कि जो हमें रिवायतों में समझ में आता है, कि आप तवज्जो करें कि जब अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैहि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया करते थे, या आयमाए अथार या बाद असहाब जो जलील कदर असहाब थे, जब आते थे आयमा की खिदमत में, और अगर उन्हें कोई चीज मालूम भी होती थी तो वो हमेशा जिस तरह अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैहि जब कहीं बाहर से आए तो रसूल फरमाते कि तुम बताओगे या मैं बताऊं, तो उस वक्त रसूल अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम फरमाते कि आप बताएं, ये ज्यादा बेहतर है। तो ये कमाल अदब है कि इंसान जो वो अपने बुजुर्ग के सामने, अपने बड़ों के सामने खामोश हो जाए। तो यहां पर खुदावंद मुताल भी एक हमें तालीम दे रहा है कि इन्नी आलमु मा ला तअलमून, कि खुदा के सामने कोई बहस नहीं है, खुदा के सामने मा उतीतु मिनल इल्म इल्ला कलीला, कि तुम्हें इंतहाई कलील इल्म अता किया गया है, इंतहाई कलील इल्म अता किया गया है। जब इंतहाई कलील इल्म अता किया गया है, तुम्हारी इसके सामने कोई अहमियत नहीं है। इंशाल्लाह इस आयत के ज़िल में हमारी गुफ्तगू रहेगी इंशाल्लाह अज़ीज़ बिऔनिल्लाह व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।